अक्सर छोटे बच्चों को काली खांसी, जिसको हम सामान्य भाषा में या गांव देहात में हम लोग कुक्कुर खांसी, कुत्ता खांसी, कुरुप खांसी, गुंडे खांसी के नाम से भी जानते हैं और या सूखी खांसी कह लें। तो अधिकतर ये बच्चों में इसकी समस्या आती है ठंडी के मौसम में। मौसम बदलाव होते हैं तो बच्चों में ज़्यादातर ये दिक्कतें आती हैं। तो उसमें होम्योपैथी उपचार इसका मेडिसिन है स्पॉन्जिया टोस्टा। पोटेंसी 30 में इसको 2 बार या 3 बार दे सकते हैं। काफ़ी लाभदायक मेडिसिन है। धन्यवाद। अक्सर छोटे बच्चों को काली खांसी, जिसको हम सामान्य भाषा में या गांव देहात में हम लोग कुक्कुर खांसी, कुत्ता खांसी, कुरुप खांसी, गुंडे खांसी के नाम से भी जानते हैं